is yet to come. Now, may I request Mr. Akash Gautam to please come on stage and share his experience. Okay, so may I answer who I'm speaking with? First year guys, how many from first year? Okay, as expected, katte baithe hain sir. And second year? Ho gaya? Second year mein rehne matlab? Acha good. So what is the best thing that you can take out from a B school when you pass out? Placement, huh? Memories. लड़कियों की मेमोरीज बॉयज की प्लेसमेंट रिस्पेक्टिवली आई थिंक फ्रॉम अ बी स्कूल द बेस्ट थिंग दैट यू कैन टेक आउट इज आफ्टर 10 इयर्स इवन आफ्टर यू पास आउट 10 इयर्स लेटर आपके जो नेटवर्किंग हो जो फ्रेंड्स हो सीनियर्स जूनियर्स वो जिंदगी में बहुत ज़्यादा काम आते हैं मैंने इसलिए पूछा फर्स्ट ईयर इकट्ठा बैठे हैं सेकेंड ईयर इकट्ठा बैठे हैं आपस में बैठे हैं मतलब होना चाहिए ना कि है ना साउथ वाले अंदर नहीं आने देते नॉर्थ वाले बाहर जाने नहीं देते So, why? I think अगर आप अपना इज ऑल माइंड बैरियर्स ये माइक थोड़ा ठीक हो सकता है थोड़ा गुप्त रोगी फीलिंग दे देखिए दिस इज वन थिंग विच बाइंड्स ऑल द स्टूडेंट्स इन अ बी स्कूल चाहे फर्स्ट ईयर हो सेकेंड ईयर हो दिस इज चीपनेस वी आर ऑल चीप यू नो सो ओके गुड एनीवेज अटेंडेंस के लिए आए हो आपके सुनने बाद में करते हैं ओके सो मैं आई एम श्योर बाय नाउ यू वुड हैव नोन दैट देयर इज नो पॉइंट कॉलिंग मी सर और जो थोड़ी बहुत इज्जत आपके दिमाग में मैं ये भी वादा करता हूँ कि इवेंट के अंत तक खत्म हो जाएगी सी कॉलिंग माय माय नेम इज आकाश तो मेरे नाम से मुझे बुलाएंगे ठीक है जी Yes, sir. Okay, bro. Yes, bro. Look, it has to be a little casual setting. Interview is a very formal. Right. Or I'm sure you know the agenda today. We're talking about interviews today. Yes or no? The shaadi ho na, interviews ho gaye. In fact, if you're going to arrange marriage, that's also an interview. बेसिकली इवैल्यूएटिंग है क्या क्या है क्या नहीं है व्हाट आर योर हॉबीज गिव मी टू वीकनेसेस ऑफ यूज सो दैट आई कैन लीवरेज अपॉन देम सो मेरा आपसे वादा है मित्रों कि मैं आपके हर इंटरव्यू के लिए आपको सर्वगुण संपन्न बना दूंगा ठीक है जी आर यू विद मी लेकिन उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कंडीशन नंबर वन आप मुझे अपना 100% 200% देंगे पक्की बात जो बीच में बात करेंगे उसमें मजा नहीं आएगा स्पेशल रिक्वेस्ट टू द बॉयज हु आर सिटिंग नियर गर्ल्स आई नो दे हैव गॉट वीजा पावर बट स्पेयर अ थॉट अबाउट सच बॉयज हु बीन कमिंग अलोन फॉर इवेंट्स फॉर लास्ट मेनी इयर्स Instead of saving the girl child, we have to save this kind of child. Look at bechari ujdi hui maang dena so. So anyways. So baat nahi hai. Tum boy ke sath boy lage ho. You can't laugh in India. It's okay. So the rule is only I talk, you listen. If you talk in between, it will be unfair on those who are trying to pay attention and the learning will not reach a newer height. For that to happen, you need to give me a 200%. Is it okay with you? Yes, sir. Right, mobile phone pe kaam nahi karenge. Agar main kisi chhatre ko, if I find someone pressing something between his legs and feeling happy, I'm going to embarrass you. Is it okay with you? Yes, sir. Right, you don't have to explain the jokes, bida kar. सर आई नो यू सिटिंग विद टू वुमेन बट
बहने नॉट बहने सर देन व्हाट रिलैक्स तो बात ओके देखिए द इंटेंशन ऑफ स्टार्टिंग यू कैजुअली इज ओनली वन दैट यू आई एम वन ऑफ यू राइट I'm not very intelligent, and because of me not being very intelligent, if you're able to have a good 2 hours, I think it's a good deal. Is it okay with you? So, apni ego side par rakho, kuch suspicion se mat dekho mere ko. Kaun hai, kya chahta hai? Main kuch nahi chahta. Main sirf ye chahta hu ki aap you have a good time and you go and crack every interview of your life. Is it okay with you? Good. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Akash. Anyways, मैं तक तो बोला इंटरव्यू में मत बोलो, ठीक है? Anyways, let's move on. So how we gonna do it? We're gonna spend 120 minutes and then you ask me questions. We'll have Q&A from which the learning would really happen further, whatever gaps we have in our mind. But let's keep the seriousness intact. I take in charge of the session as well as your humor and fun, and you only take onus of your seriousness. Is it okay? कैजुअलनेस में वी किल द इवेंट राइट आपके रंगारंग का जिम्मेदारी मेरी पर आप थोड़ा सीरियसली बात सुनेंगे ठीक है जी ओके नॉर्मली वैसे होता क्या है कि वी डोंट वैल्यू थिंग्स विच कम इजी टू अस यही इवेंट व्हेन आई गो एंड डू इट आई एम्स एंड आईआईटीज यू नो एंड पूरा भरा होता नीचे बैठे होते हैं जो फ्री में पेप्सी मिलती है उसमें बुलबुले कम दिखते हैं 10 रुपये दे के पीते हैं उसमें बुलबुले ज़्यादा होते हैं तो ये जो इवेंट है ये आपकी लाइफ में काफ़ी बदलाव ला सकता है मैं विश्वास करता हूँ उम्मीद करता हूँ राइट अगर आप लाना चाहें तो बिकॉज यू नो अपने हनीमून पे सही में जाना पड़ता है अपने पाप खुद धोने पड़ते हैं ऐसा नो इट्स फॉर यू ओनली आर यू विद मी ओके गुड सो द ट्रूथ इज दैट इट्स अ सिलेक्शन स्टेज एंड नॉट अ रिजेक्शन स्टेज राइट कोई भी कंपनी यहाँ पे आएगी वो रिजेक्ट करने नहीं आई है वो आपको सेलेक्ट करने आएंगे बिकॉज आप अंडरस्टैंड आप जो जो कॉर्पोरेट्स हैं उनके ना हम लगता है कि नहीं ना हमारी बहुत बड़ी इज्जत होती है कॉर्पोरेट है भाई प्रॉक्टर एंड गैम्बल है हिंदुस्तान लीवर है ये है वो है असली बात यह है कि उनके एचआर मैनेजर में भी रिक्रूटमेंट चाहिए होती है उनको दे इक्वली वॉन्ट एज मच ऑफ यू एज यू वॉन्ट देम यस नो जो आप बहुत इज्जत से देखते हो सत्य काम निष्ठ भावना से कि भाई ले जाओ So you establish the first barrier there only. Alright. So it's a selection stage and not a rejection stage. They want to meet you, they want to select you, and they want to find the good in you. You know what I'm saying? They want to find the good in you. And good kaun darshayega? Abhi darshao. This is a normal thing happening. Jaise aap kisi restaurant mein khana khane jaate ho, normal khana khaya bill diya. It's like transaction for them. It's a daily thing for them. सो अगर आप उसको बहुत बड़ा बना दोगे ये वो हट जाओ सब मेरा इंटरव्यू आ गया है राइट इट इज देन दैट यू रेज योर एड्रेनलिन लेवल्स टू टू अनडिजायरेबल लेवल्स सो इट्स अ नॉर्मल थिंग दे कम टू सेलेक्ट यू आप राइट तो मैं आपसे एक कुछ चीज़ें दिखा रहा हूँ मैं आपको इन सब सवालों में कॉमन चीज क्या है यूजली इंटरव्यू में यही सवाल पूछे जाते हैं इन सब हिंदी इज ओके इन बिटवीन एनीवन हु इज फ्रॉम लंडन हिंदी इज ओके ओके सो इन सब ये सब इंटरव्यू के सवाल है जो मोस्टली पूछे जाते हैं इन सब सवालों में कॉमन चीज क्या है वेरी इंटेलिजेंट गुड ऑब्जर्वेशन आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट यू देखो इन सब सवालों में कॉमन चीज क्या निकली यू या यू एंड यू नो व्हाट इज द ब्रेकिंग न्यूज यू ही एक ऐसे यू हो जिसने यू के शरीर के साथ पिछले 20 साल बिताए Yes or no? Yes, वो यू की तो बात कर रहा और यू तो यू अब बोलोगे प्रॉब्लम ही है कि हमने कुछ ढंग के काम नहीं किया अब मैं क्या करूं राइट सो द इंटरव्यू 80% ऑफ द इंटरव्यू वुड रिवॉल्व अराउंड यू एंड यू इज यू सो आर द नेगेटिव फीलिंग जस्टिफाइड नेगेटिव फीलिंग्स आर जस्टिफाइड बिकॉज पॉसिबली वन यू मेड एट इंटरव्यू अ ह्यूज थिंग इन योर लाइफ And two, since you've never done that thing before many a time, so आपको लग रहा है कि पहली बार है पता नहीं क्या होगा किस तरह से होगा आपने पहली बार गाड़ी चलानी शुरू की थी एक बार बताओ कितने लोग गाड़ी कार ड्राइव कर लेते हैं यहाँ पर
ये पहली बार गाड़ी वही शुरू की थी तो गियर डाला था, क्लच छोड़ा था, क्या हुआ था, बुड़बुड़ करके बंद हो गई। जब पहली बार चलो गाड़ी नहीं चलानी आती, खाना बनाना आता है, किसी ने पुलाव पुलाव बनाना आता है बॉयज एंड गर्ल्स को, याद है? जब पहली बार बनाया था तो क्या हुआ था, खिचड़ी बन गई थी, यस नो? लेकिन आप जब भी बनाते हैं आपका ध्यान किधर है? मोटिवेशन स्पीकर इधर है। सो जब आप पुलाव बनाते हो तो कैसे बन जाते हैं? बढ़िया बन जाते हैं ना, यस नो? कोई भी चीज को जब आप बहुत बार कर लेते हो तो वो अपने आप अच्छी हो जाती है, चाहे आप अल्प बुद्धि भी क्यों ना हो, राइट? मैंने 1000 सेशंस करने के बाद मुझे समझ आया कि सेशन कैसे करना है। आप फियर, मैं एक छोटे से हिमाचल के छोटे से जगह का हूँ, मुझे एक्सपोजर बहुत लो है ना, मेरे पास कोई बहुत बड़े, एनी आइडिया व्हाट इज माय क्वालिफिकेशन? ओके, आई एम नॉट इवन एन एमबीए, आई एम बाय एजुकेशन आई एम अ पोस्ट ग्रेजुएट इन फैशन फ्रॉम NIFC न्यू दिल्ली। इफ दिल्ली का पास आउट हूँ, फैशन डिजाइनर हूँ, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, एंड फ्रॉम फैशन टू पैशन आई गो एंड टॉक टू द सीईओज अक्रॉस द वर्ल्ड। उन्होंने मेरे से पूछा नहीं, मैंने उनको बताया नहीं। This proves to me that qualifications do not always matter. Confidence and skill does. Yes or no? Now, while I'm traveling in the last 20 years of my work, I'm finding people who are hotel management graduates, they are asset managers for financial companies. People who are plain graduates, their companies are being funded by Disney or amazing venture VCs. People who are anything, people who are a homeopathic doctor is running an IT firm I recently met in Bangalore. So you could be anything, but could be doing anything. And this is all the more becoming true in the coming years, because aane wale time mein sirf skill kaam aane wala hai. Sirf skill kaam aane wala hai. Matlab agar koi cheez aaj aap padh rahe ho online hai, to usko padhne ki zarurat nahi hai. अगर आप में काबिलियत है और आप उस काबिलियत के साथ 10 साल कोई भी काम करते हो तो मार्केट विल बिलीव इन यू। अग्री विद मी? मेरे साथ है तो बस यू नो, आप कोई भी कंपनी आपको क्यों लेके जाएगी, right? मैं आपसे पूछता हूँ, व्हाट इज इट दैट द एम्प्लॉयर्स आर लुकिंग एट इन यू व्हेन दे कम टू इंटरव्यू यू? व्हाट आर द टू थिंग्स दैट दे लुकिंग एट, टेल मी, बताइए। थोड़ा जोर से बोल रहे हैं, कम्युनिकेशन, कॉन्फिडेंस, एटीट्यूड, स्किल्स और बिहेवियर। अजी, लर्निंग कैपेबिलिटी, प्रोफाइल लिमिट स्किल्स, एनर्जी एंड पैशन। तुम डाबर शिलाजीत के लिए ट्राई कर रहे हो? सेल्स हेड इंडिया डाबर शिलाजीत। एनीवेज, सॉरी, कोई बुरा तो नहीं मानता ना, मतलब देखो अगर हमें अपने ऊपर हंसना नहीं आता तो हम गधे हैं। वैसे लाइफ में बहुत सीरियसनेस है, मालिक ने 5 सेंसेस दिए, छठी बनाओ एक सेंस ऑफ ह्यूमर, अपने ऊपर हंसा करो, हम सब लल्लू हैं, यस नो? अपने आप को जो 40 मार खान समझते हैं वो सबसे बड़े लल्लू हैं। कुछ लोग इतने सीरियस जीते हैं, मतलब ना जैसे कब्ज के मरीज हो, कुछ तो इतने मतलब इतने ओवर सीरियस होते हैं बाबा सीरो, मतलब तो भाई मेरे साथ बोलो, बोलो हंसो, दोर से बोलो भाई, हंसो और हंसाओ, ना फंसो ना फंसाओ, ठीक है? बस इतने लोड नहीं लेना होता लाइफ में, बट एट द सेम टाइम यू नीड टू बी सीरियस टू व्हाट यू ट्राइंग टू डू इन योर लाइफ। यू कैन बी, यू कैन बी फन लविंग, बट यू कैन बी कैजुअल टू योर वर्क। व्हाट अ वंडरफुल कॉम्बिनेशन इज व्हेन अ पर्सन इज फन लविंग एंड एट द सेम टाइम गुड एट हिज वर्क, राइट? सो दैट्स पॉसिबली, दैट्स माय वे ऑफ लुकिंग एट लाइफ, एनीवेज। सो क्या देख रही है कंपनी जॉब, जितने भी जवाब दिए तो गुड न्यूज, इनमें से कुछ भी नहीं देख रही। अब बोलोगे भाई ऐसा कैसे हो सकता है, हाँ विश्वास करिए, इनमें से वो कुछ भी नहीं देख रही,
जी जा रहा हूँ, इज ओके। सो थोड़ा जनरेशन गैप लग रहा था। या दे नॉट लुकिंग एट एनी अदर थिंग्स व्हिच यू जस्ट आंसर्ड। एनी कंपनी इज लुकिंग एट ओनली टू थिंग्स। And remember now, listen to now with capital bold font size of 18, right? The two things that they're looking at in an interview are, number one, commitment. And commitment wo nahi jo tum soch rahe ho. Ladka committed ho, wo nahi. By commitment, I am meaning, and listen very carefully, samajhne wali baat hai. By commitment, I'm meaning, have you remained committed to the choices you have made for your own self in this life? जो तुमने स्वेच्छा से काम किए हैं, क्या तुम उनके लिए committed रहे हो? अगर तुम उनके लिए ही committed नहीं रहे हो, तो मेरी कंपनी में आगे कैसे committed हो जाओगे जब मैं काम करने को दूंगा? नहीं बात समझ रहे? तुमने MBA किया, भाई क्यों किया MBA? MBA marketing की है, marketing के basic सवाल पूछूंगा। And if you're not able to answer, would it not put a question mark on your commitment? Yes or no? Right? आप कहाँ से? लखनऊ वाले कितने हैं? लखनऊ की हर जगह होते हैं। कलकत्ता वाले कितने? अच्छा, सुनो, it's okay, you don't have to, please improve your quality of laughing at jokes. Such a power bankrupt joke you laugh at him. थोड़ा तो standard रखो। अगर ये standard रहा तो तुम्हें उधर चोपड़ा भी पसंद आ जाएगा लाइफ में। Right? So मैं लखनऊ वाले से कुछ लखनऊ का सवाल कहाँ से वो पूछता है इंटरव्यू में लखनऊ से? लखनऊ के बारे में basic सवाल पूछता और नहीं आता। 20 साल जिंदगी के लखनऊ में बिताए। Does it not put in danger or question mark his commitment levels? Yes or no? BCom की है और मैं पूछता हूँ भाई मतलब what are given goods, what is the law of demand and supply, economic honors की है कि नीचे जाकर economics पूछता हूँ basic और वही नहीं आते तुम बोलोगे हैं तो commitment की तो mother sister unification माँ बहन एक होगी। Yes or no? Right, you know, anyone feeling offended at my jokes? If someone is, then he or she is a hypocrite. हमारे हिंदुस्तान में ये प्रॉब्लम है। पर्सनली हम दो मर्जी बोल रहे हैं, वही बुजुर्गों को हनी सिंह के गाने में प्रॉब्लम है, लेकिन खुद माँ बहन की गाली देते हैं घर पर। I'm sorry, we're living in a country where the most googled celebrity is a porn star, Sunny Leone, but a rape victim in a country finds it difficult to get acceptance. Google is alive. Right. So anyway, some company. हाँ, commitment with it. So, आपने जयपुर में 2 साल बिताए और हम पूछते हैं कि जयपुर को पिंक सिटी क्यों कहते हैं और तुम यही जवाब नहीं दे पाते। समझ आया? जितने भी क्वेश्चंस जो हैं हाउ वाले या नॉलेज वाले, जो आपको नॉलेज वाले लगते हैं, वो एक्चुअली आपकी नॉलेज चेक नहीं कर रहे। हमें तक्षशिला में आपको एस एफ पी कराते हैं, काफ़ी लोग एस एफ पी के चक्कर में आते हैं, बहुत यूनिक चीज़ें यहाँ पर कराते हैं, वैल्यू नहीं करते क्योंकि आपको हो गया है। और अगर एस एफ पी के बारे में बेसिक सवाल पूछ लूँगा और आपको नहीं आया, आपने किया हुआ है, तो कमिटमेंट का क्या होगा भाई? लोचा है कि नहीं? है ना? तो जो भी आपको लगता है नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस है, वो नॉलेज नहीं चेक कर रहे यार, वो आपकी चेक कर रहे हैं कि कमिटमेंट है कि नहीं। बस अगर आपको उन चीजों में कमिटमेंट नहीं रही जो आपने खुद किए हैं जहां पे रहे हो, तो आगे कमिटमेंट मैं कहां से निकालूंगा? चावल का एक दाना मैं देखूंगा गला कि नहीं गला, अगर वही नहीं गला तो बाकी चावल कैसे गले होंगे? अगर तुम्हारी बेसिक किसी चीज में कमिटमेंट रही है and you prove your commitment, then I can always build on my commitment levels in other areas when you're working with me. Are you with me? ठीक है? तो और good news पता क्या है? 80% 90% questions commitment के उन areas से पूछे जाते हैं जिनके साथ तुम already जुड़े हुए हुए हो, जुड़े रहे हो, जिनमें तुम कभी ये नहीं बोलोगे कि मुझे नहीं आता, यू आर एक्सपेक्टेड टू आंसर। और जो बाकी 10-20% सवाल जो नॉलेज के पूछे जाते हैं, यू आर नॉट इवन एक्सपेक्टेड टू आंसर देम, दे आर जस्ट सीइंग हाउ यू रिएक्ट टू समथिंग व्हिच यू डोंट नो। आर यू विद मी? हाँ जी, पीछे तमिलनाडु, ठीक है, राइट। तो और जो दूसरा है, दूसरा चीज जो वो चेक करते हैं इंटरव्यू में,
वो है अबिलिटी टू थिंक लॉजिकली. क्या काम है अबिलिटी टू थिंक लॉजिकली, कि आप अपने बेसिक लॉजिकल थिंकिंग एबिलिटी है आप में कि नहीं. That is what they're evaluating you upon. Because as a manager, when you start working in an organization, there'll be 20 situations in a typical day for which no B school can train you upon. आपको अपने basic common sense से सोचना ही पड़ेगा. तो उनको पता है कि भाई जो तुम X आए थे तक्षशिला में या कहीं भी IIM में भी आप X आते हो तो पास आउट आप 20-25% ऊपर होते हैं, इससे ज्यादा नहीं होता. क्योंकि तुम्हारे 20-21 साल के पापे दो साल में कैसे धोएंगे बेचारे. Are you with me? Delta 20-10-15% इससे ऊपर नहीं है, उनको पता है. So they want to see whether you can think on your own feet or not. In a typical business situation, आप book को marketing की किताब थोड़ी खोल के देखोगे इसमें हमें ऐसे करना चाहिए. Basic common sense है आप में कि नहीं. Two things, और जो आपने कहा communication skills, हाँ महत्वपूर्ण है, matter करता है sales की job के लिए. पर अगर आप में commitment रही है तो पहले से ठीक होंगे, अगर नहीं है तो आप ठीक कर भी लोगे. कॉन्फिडेंस, एटीट्यूड, ये सब जो तुमने बड़ी बड़ी फिल्मी बातें की, ये सब नीचे आती है. ऊपर क्या आता है? नंबर वन कमिटमेंट, और दूसरा और लॉजिकल थिंकिंग वाले कौन से सवाल है? व्हाई डिड यू डू एमबीए, वेयर डू यू सी योरसेल्फ इन 5 इयर्स, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस. ये लॉजिकल थिंकिंग आ गया समझ आपको. और जो नॉलेज वाले सवाल है वो क्या चेक कर रहे हैं आपकी कमिटमेंट. इज इट फंडा क्लियर? यू गॉट द बैक? आर यू फुली विद मी? आर यू नॉट? I can I see very, very damp energy here. Can I see some more energy? This is my second event in the day. Right, I shouted. Right, and still I think I'm okay with my energy. And what about you? You are half my age and you need to be double, na? Can I see some higher hooting from you? हाँ जो बीच में बुजुर्ग बैठे थे. थोड़ा यार मतलब खुश रहा करो लाइफ में. लाइफ में खुश रहना बहुत जरूरी है. राइट देखो कुछ लोग होते हैं ना, करते रहते हैं, सड़ते रहते हैं, मरते रहते हैं, अपने जहां पढ़ रहे हैं उसको गल देते रहते हैं. अक्षरा ये है, आज रायता देखा पानी कितना था उसमें. भाई अगर तुम में है तो कहीं और चले जाते, अगर तुम में है तो आई एम चले जाते. नहीं था औकात तो स्वीकारो. अरे विद मी है ना? वो मत बनो बैठे बैठे वास फैलाने वाले गंदा है वो है. एक्सेप्ट इट या राइट. बोलो जब पता है. ये जो बीच में जमाई लोग बैठे हैं ऐसे बैठे हैं भाई, बोल पनीर टिक्का आएगा अभी. बोलो जब पता है कि ये काम करना है, ये कोर्स करना है, करना ही पड़ेगा, तो क्यों ना खुश होके करें? तो क्यों ना वो मतलब वो जो कॉन्स्टिपेटेड स्टेज है ना, कि समझ नहीं आ रहा कि बाहर है कि अंदर है, वो ये जितने भी तालीम पे जा रहे हैं यही कब्ज के मरीज हैं. Are you with me? भाई हैप्पी रहा करो. अब एक्सेप्ट किया यहाँ पे ही बहुत कुछ करके निकलो. I know a lot of people who passed out from Taxila and doing very well in their lives. That's because they did these 2 years right. Right. And I know a lot of people who passed out from IIM and still Khajur. आपका बी स्कूल इम्पैक्ट करता है कि आप वहां पे क्या करते हैं. आप मेरे साथ हैं? So, commitment and ability to think logically. ठीक है जी, आगे चले. बहुत बढ़िया. एक्सरसाइज करेंगे. पेन पेपर सब लेके आए? Were you not told about pen paper? That's being fair, गलत बात है. अब क्या देखने आते हैं? नौटंकी होगी, पपेट शो होने वाला. I'd mentioned to किशोर जी about pen paper. लड़का लोग मांग लो. Because this exercise is important, very important.
ये जो एक्सरसाइज हम करेंगे इस पर आपको पूरा इंटरव्यू बेस्ड है. अगर आप इसको ढंग से कर लेते हैं तो आई एम वेरी श्योर योर 80% प्रिपरेशन इज डन. 60% प्रिपरेशन विल बी डन. राइट, नाउ व्हाट यू हैव टू डू इन दिस एक्सरसाइज इज यू हैव टू डिवाइड अ पीस ऑफ पेपर इन टू पार्ट्स. राइट, हाउ यू डिवाइड इट, यू पुट इट इन टू पार्ट्स. वन इज एरियाज दैट यू कंफर्टेबल इन एंड सेकंड इज एरियाज दैट यू नॉट कंफर्टेबल इन. फ्रॉम अ इंटरव्यू पर्सपेक्टिव, एरियाज दैट यू कंफर्टेबल इन एंड एरियाज दैट यू नॉट कंफर्टेबल इन. डिवाइड कर लीजिए पेपर को बीच में से और लेफ्ट हैंड साइड फॉर द सेक ऑफ रेफरेंस आई विल कॉल इट एज LHS एंड RHS. डिवाइड कर लीजिए.